हाय गाइस, आज हम लोग करने वाले हैं नो बॉल चैलेंज slither.io में। मैंने कभी किया नहीं है नो बॉल चैलेंज, पर आज मैंने करने जा रहा हूँ तो मैंने सोचा वीडियो बना लूँ। तो लेट्स स्टार्ट। ओ ये आ रहा है। ओ तेरी, अरे भाई साहब, आधी का भसड़ मचा दी। अब सॉरी, क्योंकि मेरे मोबाइल में इस समय नेट नहीं है, इसलिए मैं अंगेस्ट AI खेल रहा हूँ। तो आप ये ना सोचें कि ये AI की वजह से मर रहे हैं मेरे पास आके। तो आप लोग देख सकते हैं मैं एक बॉल भी नहीं खा रहा हूँ। उसकी भैंस की, ये जलेबी लेके क्यों घूम रहा है तू? अरे यार, मैं खुद ही मर गया। चलिए फिर से करते हैं। इसलिए आप देख सकते हैं जब आप कुछ नहीं खाते हैं आपका स्कोर होता है 10। अभी भी मेरा 10 है, जब मैं खा लेता हूँ वापस से 10 कर देता हूँ। फिर से मैं मर चुका हूँ। अभी लास्ट चांस है। ये छोटे मोटे से नहीं यार। अभी आया, ये तो गया। अब देखते हैं ये जाता है कि नहीं। ये भी गया और ये भी गया। बहुत सही। अब तुम भी जाओ जाओ जाओ। अबे जाना। ए ए, जा जा जा। ए। मैं बूस्ट भी नहीं ले सकता यार। तू चला जा। यस, बहुत सही यार। हे, अरे यार बच गया। अरे मैं भी। ए तेरी कदे बसड़ मचा के रख दी मैंने पूरे गेम में। ये जलेबी, ओ तेरी भाई साहब, अनबिलीवेबल। मेरे पास खुद ही आके मर रहे हैं। ये लीजिए। ए नीले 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 नीले। अरे यार, तू भी बच गया। हे व्हाट्सएप, ओ तेरे, इसको भी मार दिया। ऑरेंज। अरे भाई ये मर जाए, लॉटरी लग जाए। तो ओ, तो देखा गाइस आपने स्लिथर ऑडियो में नो बॉल चैलेंज करने में कितना मज़ा आता है। तो ऐसे ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें। प्लीज़, ये मेरा पहला वीडियो है यूट्यूब का। प्लीज़ को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।